हाय गाइस, मैं ऋषभ प्रताप सिंह। वेलकम टू माय चैनल आरपीएस मस्ती मीडिया। गाइस, मेरे चैनल का ये पहले रोस्टिंग वीडियो है। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आप सबको बहुत अच्छी लगे। आज हम जिसको रोस्ट करने जा रहे हैं वो अभी यूट्यूब में मार्केट में बहुत बढ़िया ब्रांड चल रहा है जिसका नाम है ओम प्रकाश मिश्रा। भोसड़ी के मादरचोद ब्रांड के लोड़े, मच्छर की झाट, टिकटॉक के सौदागर, टेक हिम आउट ऑफ द कोर्ट। भाइयों, पहले इसका गाना सुन लो। मेरा केला ले लो ना, अरे ले लो ना, अरे ले लो। मैडम जी ले लो ना, अंकल जी ले लो ना, केला तैयार मेरा कोई तो ये ले लो ना। केला ले लो। अरे इसी का केला लेना रह गया क्या इस दुनिया में? दूसरों के केले कहाँ जाएंगे इनके जैसों के। भाई कहता है मैडम जी ले लो, अंकल जी ले लो। अरे माना मैडम जी ले लो, अंकल जी क्यों लेंगे? उनके पास खुद का नहीं है क्या? भाई आप एक बार इन आंटी को देख लो, ये भी शौक्ड है कैसे, जैसे गली में कोई गाना गाते हुए बंदर आ गया। अबे क्या इंसान है ये, कभी छत ले रहा है, कभी रेडी ले रहा है, अबे कभी गली ले रहा है। अबे ढंग से गा भाई, ढंग से। भाई ऐसे जैसों के लिए तो दिमाग लगाते लगाते सर में दर्द हो गया। आप जरा एक बार ये क्लिप देख लो नेहा कक्कड़ का। Wait for your turn. नेहा कक्कड़ भी सोच रही है अबे ये कौन सा चूतिया इंसान मेरे साथ आके खड़ा हो गया। पैसों के लिए ताली बजाना पड़ रहा है नेहा कक्कड़ को। अरे थू। गाइस, ये ऐसी दुनिया का जीव हमारे धरती में आया है, पूछो मत। मैं सोच के घबरा रहा हूँ। भाई ऐसे प्रजाति के बारे में बात कर करके मेरा चश्मा भी उल्टा हो गया। भाई मेरे सर में हो गया दर्द। जरा आप ये क्लिप देख लो एक बार। आऊं क्या, चॉकलेट वाला लाऊं क्या, नाइट में लगाऊं क्या, बोलना आंटी आऊं। भाई ये दूर दूर तक समझ नहीं आता, ये इंसान गाना कहाँ से ढूंढ के लाता है ऐसा। आंटी की घंटी, अबे क्या है ये? उसमें भी कह रहे हैं पीछे शॉट लगाना है, शॉट लग। अबे क्या शॉट लगाना है? उसके बाद कह रहे चॉकलेट लाऊं क्या। अबे कौन सा लाएगा, लगाएगा? अबे नाइट में क्या बल्ब लगाता है तू? भाई नाइट में कौन सा बल्ब लगाएगा? इलेक्ट्रीशियन है क्या तू? भाई भगवान का क्या करिश्मा हुआ था, तेरा चैनल हो गया था टाटा बाय बाय यूट्यूब से। भाई फिर तू कहां से आ गया फिर से यूट्यूब पे? भाई तूने अपने आप को ढिंचक पूजा समझ रखा है क्या? सेल्फी ले ली मैंने आज। अबे ढिंचक तो बिग बॉस में जाके जुओं की वजह से हो गई फेमस। तू क्या होना चाहता है? भाई है क्या उसका दूसरा तू? भाई इसे शॉट मरवाने का बहुत शौक है। कभी आंटी की घंटी मरवा रहा है तो कभी शॉट मरवा रहा है। भाई तू भी मारेगा क्या? ना भाई, मैं नहीं मारूंगा। ए भाई, तुझे चैन पहनने का ज्यादा शौक है क्या? इससे अच्छा तो कुत्ते का पट्टा पहन ले, कुत्ते का। तूने तो चैन ऐसे पहन रखा है जिसकी वजह से तुझे तो झुक झुक के रैप कर रहा है। कभी रेडी का सहारा ले रहा है तो कभी छत पे बैठ रहा है। अबे गधे, छत तो अच्छा ले लेता कोई। भाई रफ्तार जैसे बाल कलर कराने से कोई रफ्तार नहीं बन जाता। भाई समझ अपने आप को। भाई तू रफ्तार नहीं लग रहा बाल कलर कराने से, तू चिपैंजी लग रहा, चिपैंजी। भाई हरकतें मत कर, रिक्वेस्ट है गाना गा अच्छे से। भाई ऐसे प्राणी के बारे में बात करके तो दिमाग हो गया मेरा खराब। अब पता नहीं क्यों मुझे चक्कर आ रहे हैं।